फ्रेंड्स, फनी ब्लॉग में आपका स्वागत है। और अब हमें आ गए हैं आज सुबह 9 बजे ड्यूटी पे। तो आज हम काम करने वाले हैं, सेटरिंग का लोड उठाने वाले हैं और करने वाले हैं आज काम। तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हैं सुबह के 9 बज गए और हम ड्यूटी पे आ गए हैं। ऑलरेडी हम ड्यूटी पे ही हूँ, अभी आ गया हूँ, जस्ट अभी ड्यूटी पे आया हूँ। आप देख पा रहे हैं, आपको दिखाता हूँ, लेबर भी आ गई है साइड पे, पूरा कंस्ट्रक्शन का काम चालू हो गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, क्रेन ने चालू भी कर दी है और ऑलरेडी एक लोड के ऊपर डाउन कर दिया है। अभी यहाँ पे लोड उठाने वाला हूँ। वो फोरमैन आपको सामने दिख रहा होगा, वो लोड उठवाएगा, हमको सिग्नल देगा और फिर वो लोड उठवाएगा। और ये लोड यहाँ पे रहेगा बी ब्लॉक में। तो फ्रेंड्स, अभी 9 बजे ड्यूटी पे आ गया हूँ और चैनल को सब्सक्राइब, फॉलो और शेयर करें फ्रेंड्स।